दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं अपना जंक यार्ड रेडी हो चुका है। तो फिलहाल जंक यार्ड की कुछ ऐसी लुक आ रही है, आगे आने वाले टाइम में हम इसे और अपग्रेड करेंगे। यह वीडियो यहाँ तक की थी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट करें। तो जो भी भाई चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।